क्या आपने कभी सोचा है कि अगर एंटार्क्टिका की सारी बर्फ पिघल जाए तो क्या होगा? एंटार्क्टिका में लगभग 3 करोड़ क्यूबिक किलोमीटर बर्फ है, जो इतनी विशाल मात्रा है कि अगर यह पूरी तरह पिघल जाए तो समुद्र का जलस्तर करीब 230 फीट 70 मीटर तक बढ़ जाएगा। इसका मतलब है कि तटीय शहर और देश पानी में डूब जाएंगे और विनाशकारी सुनामी जैसी डिजास्टर दुनिया भर में आ सकती है। वर्तमान में हर साल एंटार्क्टिका से 150 गीगाटन बर्फ पिघल रही है और इसका मुख्य कारण जलवायु परिवर्तन और प्रदूषण है। अगर यह प्रक्रिया इसी गति से जारी रही तो अगले 100 से 200 सालों में एंटार्क्टिका की बर्फ लगभग खत्म हो सकती है। इसका नतीजा होगा तटीय इलाकों का डूबना, अरबों लोगों का विस्थापन और गंभीर एनवायरमेंटल संकट।